पहला इतिहास अध्याय 20 कुल पद 8। फिर नए वर्ष के आरंभ में जब राजा लोग युद्ध करने को निकला करते हैं, तब योआब ने भारी सेना संग ले जाकर अम्मोनियों का देश उजाड़ दिया और आकर रब्बा को घेर लिया, परंतु दाऊद यरूशलेम में रह गया और योआब ने रब्बा को जीतकर ढा दिया। तब दाऊद ने उनके राजा का मुकुट उसके सिर से उतार कर क्या देखा कि उसका तौल किक्कार भर सोने का है और उसमें मणि भी जड़े थे, और वो दाऊद के सिर पर रखा गया। फिर उसे नगर से बहुत सा सामान लूट में मिला। उसने उसमें रहने वालों को निकालकर आरों और लोहे के हेंगों और कुल्हाड़ियों से कटवाया, और अम्मोनियों के सब नगरों के साथ भी दाऊद ने वैसा ही किया। तब दाऊद सब लोगों समेत यरूशलेम को लौट गया। इसके बाद गेजेर में पलिश्तियों के साथ युद्ध हुआ। उस समय हुशाई सिबके ने सिप्पे को, जो रापा की संतान था, मार डाला और वे दब गए। पलिश्तियों के साथ फिर युद्ध हुआ। उसमें यायर के पुत्र एल हानान ने गती गोलियत के भाई लहमी को मार डाला, जिसके बर्छे की छड़ जुलाहे की डोंगी के समान थी। फिर गत में भी युद्ध हुआ और वहां एक बड़े डीलडॉल का पुरुष था जो रापा की संतान था, और उसके एक एक हाथ पांव में 6-6 उंगलियां अर्थात सब मिलाकर 24 उंगलियां थी। जब उसने इसराइलियों को ललकारा, तब दाऊद के भाई शिमा के पुत्र योनातान ने उसको मारा। यही गत में रापा से उत्पन्न हुए थे और वे दाऊद और उसके सेवकों के हाथों मार डाले गए। पहला इतिहास अध्याय 20 कुल पद 8। फिर नए वर्ष के आरंभ में जब राजा लोग युद्ध करने को निकला करते हैं, तब योआब ने भारी सेना संग ले जाकर अम्मोनियों का देश उजाड़ दिया और आकर रब्बा को घेर लिया, परंतु दाऊद यरूशलेम में रह गया और योआब ने रब्बा को जीतकर ढा दिया। तब दाऊद ने उनके राजा का मुकुट उसके सिर से उतार कर क्या देखा कि उसका तौल किक्कार भर सोने का है और उसमें मणि भी जड़े थे, और वो दाऊद के सिर पर रखा गया। फिर उसे नगर से बहुत सा सामान लूट में मिला। उसने उसमें रहने वालों को निकालकर आरों और लोहे के हेंगों और कुल्हाड़ियों से कटवाया, और अम्मोनियों के सब नगरों के साथ भी दाऊद ने वैसा ही किया। तब दाऊद सब लोगों समेत यरूशलेम को लौट गया। इसके बाद गेजेर में पलिश्तियों के साथ युद्ध हुआ। उस समय हुशाई सिबके ने सिप्पे को, जो रापा की संतान था, मार डाला और वे दब गए। पलिश्तियों के साथ फिर युद्ध हुआ। उसमें यायर के पुत्र एल हानान ने गती गोलियत के भाई लहमी को मार डाला, जिसके बर्छे की